फिल्मों में आपने पैसों की बारिश होते हुए जरूर देखा होगा, लेकिन क्या हो जब रियल लाइफ में ही पैसे नहीं बल्कि डॉलर की बारिश होने लग जाए। अमेरिका की कैलिफोर्निया में अचानक रोड पर डॉलर की बारिश होने लगी। कार्लसबैड हाईवे पर डॉलर से भरे एक ट्रक का पीछे वाला दरवाजा खुल गया और अब होना क्या था, ट्रक से डॉलर से भरे कई बैग गिर गए, उनमें से पैसे उड़ने लगे। फिर तो लोगों को मजा ही आ गया और अपनी कार से उतरकर लोगों ने खूब पैसे लूटे। अगर आपके सामने भी ऐसा ही हो तो आप क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आगे भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।